मिठू मिठू बे ए मम्मी मिठू बे हाँ तू है बोलो मिठू मम्मी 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 हो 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 हंसो तो हो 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 हेलो ए किटू बोलो तो हेलो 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 हो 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 ए किटू ए ए ए बोलो तो कि सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। बोलो एक बार बोल दो मम्मी बोल दो एक बार बस हो गया और बोलो और अब चलो सीटी मारो ए कुत्ता नहीं है यहाँ पे कुत्ता जैसा आवाज निकल रहा है बोलो ए यहाँ पे कुत्ता नहीं है ना चलो बोलो वो बोलो एक बार बोलो ए फिर कुत्ता का आवाज निकल रहा है और रियल करो वो बोलो ए मीठू चलो एक बार बोलो वो अच्छा बिल्ली की आवाज निकल म्याऊ बोलो म्याऊ बोलो म्याऊ या बिल्ली की आवाज बोलना है म्याऊ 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 रियल नहीं हो रहा है और रियल करो और बिल्ली जैसा निकालो आवाज म्याऊ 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 बिल्ली का आवाज नहीं आ रहा है एक बार फिर से ट्राई करते हैं अच्छा मेरा नाम मिठू नहीं है मेरा नाम सचिन है बोलो सचिन बोलो एक बार सचिन बोलो एक बार बोल दो सचिन बोलो सचिन बोलो सचिन बोलो मम्मी अभी नहीं है यहाँ पे बोलो फिर मम्मी रोटी नहीं मिलेगा दूध रोटी खाना है वही मम्मी चल मम्मी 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 देखो मोबाइल चाहिए तुमको वाह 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 और हंसो
केस संवार लूंगा, अपना अपने से संभाल लूंगा, तुमको संभालने की कोई जरूरत नहीं है। नहीं नहीं नहीं, एक बार कुत्ता का जैसा आवाज बोलो तो। मम्मी अभी नहीं, मम्मी अभी नहीं, अभी कुत्ता का आवाज निकालो। वो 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 बोलो। वो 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 वो। ये तो हंस रहे हो। ए, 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 ए। मिठू मिठू मैं, मिठू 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 मिठू, मिठू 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 मिठू, मैं, मिठू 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 मिठू। पुकू पुकू, एक बार पुकू बोलो तो। ये इतना इतना तीखा आवाज निकालते हो, सुनाई नहीं देता है। तीखा आवाज मत निकालो। ए, तीखा आवाज क्यों निकालते हो? कुत्ता का आवाज कहाँ से निकालो? अब चलो एक बार हंसो तो। मिठू मिठू मैं, मिठू मिठू मैं, मिठू मिठू मैं, मम्मी मम्मी मम्मी, मिठू मिठू मैं बोलो। मम्मी नहीं, मिठू मिठू मैं। ए मिठू, लो फोन चाहिए, मोबाइल चाहिए? ए मोबाइल चाहिए तुमको? नहीं बोलो। मम्मी मम्मी मम्मी, एक बार तो कभी पापा तो बोलो। पापा बोलो, पापा पापा बोलो, पापा। मम्मी नहीं, पापा बोलो, पापा पापा पापा। चलो अच्छा ये बात छोड़ो, मेरे पापा बोलो तो, मेरे पापा। हंसना नहीं रे, बोलो ना। बोलो तो, मेरे पापा, मेरे पापा, मेरे पापा। मिठू नहीं रे, मेरे पापा। म्याऊ म्याऊ म्याऊ। बोलो मेरे पापा, मेरे पापा, मेरे पापा। बोलो मेरे पापा, मेरे पापा। अरे तू मिठू है, बोलो मेरे पापा। अच्छा यूट्यूब तो बोलो, कम से कम यूट्यूब तो बोल के दिखाओ। यूट्यूब यूट्यूब, एक बार बोलने से नहीं होगा, बार बार बोलो। यूट्यूब यूट्यूब यूट्यूब, एक बार बोला, और बोलो और बोलो। यूट्यूब यूट्यूब। मिठू तो है, पहले बोलो ये। यूट्यूब बोलो, यूट्यूब। अच्छा चलो, मैं मिठू, मैं मिठू मैं बोलो, मैं मिठू मैं मिठू मैं बोलो ना, मैं मिठू मिठू। ए क्या हुआ, क्या हुआ? एक बार। मिठू कितना डांटते हो हमको? हाँ मम्मी अभी नहीं, बोलो डांटो तो हमको एक बार और। ई ई ई, इधर देखो इधर देखो इधर देखो। यूट्यूब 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 यूट्यूब। क्या मूड का बात है? जब मूड तुम्हारा होगा तभी बोलेगे वो। हाँ कभी हमारे बोलने पर भी तो बोलो। नहीं टूटेगा कुछ, बोलो। बोलो। हाँ ये देखिए, ये अभी बोला,
अभी बोला ना सैमसंग का नोटिफिकेशन साउंड है ना। बोलो तो एक बार और बोलो तो नोटिफिकेशन साउंड बोलो तो एक बार टिन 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 बोलो तो बोलो। जा लाइन तो गया। बोलो बोलो तो एक बार टिन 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 बोलो। एक बार और बोलो एक बार और बोलो एक बार और बोलो टिन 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 बोलो। एक बार बोलो ना टिन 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 दिन भर हंसते रहते हो। ये किसका जैसा आवाज है रे? रावण जैसा या राक्षस जैसा? ए दोनों तो राक्षस ही थे ना। ए बोलो ना ए ए एक बार बोलो ना नोटिफिकेशन साउंड बोलो तो टिन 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 बोलो टिन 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 बोलो टिन टिन। सब भूल गया क्या? टिन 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 टिन। अब बिजली आएगा ना, बिजली आएगा तो फिर हम लोग शूट करेंगे वीडियो। क्या बंद करे? हाँ बंद करे? कोई बोलो ना बंद करे। बोलो एक बार बोल दो तो बोल दो कि सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो के शेयर करते रहिए। बोलो कि हम भी फेमस हो जाए। बोलो बोलो ना एक बार लाइक करने के लिए। बोलो एक बार बोल दो लाइक। बोलो लाइक लाइक। इतना पर तो जरूर शेयर होना चाहिए क्या?